السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم قابل احترام میری مائیں بہنیں ویراول کی بیٹیاں ویراول کی بچیاں ویراول کی مائیں بہنیں دور دور سے آئی ہیں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے جمع ہونے کو قبول فرمائے سب سے پہلے تو میں یہ دعا دیتا ہوں کہ جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں بہوئیں ہمارے بھائی جمع ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے ساتھ ہم سب کو اللہ جمع فرما دے اور دنیا میں بھی جنت دے مرنے کے بعد بھی جنت دے دنیا میں بھی کامیاب کرے مرنے کے بعد بھی کامیاب کرے میرے ماؤں بہنوں دو اہم باتیں بتاتا ہوں پھر آخر میں ایک ہدیہ دوں گا آپ لوگوں کو انشاءاللہ پڑھتی رہنا چلتی رہنا اللہ تعالیٰ ہمیشہ کامیاب بنائے گا انشاءاللہ ایک بات تو یہ ہے کہ دنیا کی زندگی بہت شارٹ ہے بہت مختصر ہے یہاں کوئی سدا مدا رہنے کے لیے نہیں آیا اگر سدا مدا کو رہنے کے لیے آتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہتے آپ سے بڑھ کر تو کوئی ہو نہیں سکتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی چلے گئے تو ہم بھی جو دنیا میں آئے ہیں جانے کے لیے آئے ہیں یعنی موت کا آنا یقینی ہے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون لوگ دنیا کی زیب و زینت کو دیکھتے ہیں لیکن آخرت سے غافل ہیں کب موت آ جائے ایک جگہ ہمارا جانا ہوا کسی جگہ ظہر کی نماز میں یہ اعلان ہوا کہ بھائی عصر کی نماز کے بعد جنازہ ہوگا سارے ساتھی آ جانا اصل میں گئے تو دو جنازے آئے بھائی دوسرا جنازہ کس کا بولے ظہر میں کس نے اعلان کیا تھا یہ اس کا جنازہ جس نے جنازہ اعلان کیا اس کا بھی انتقال ہو گیا ایک بات یہ ذہن میں رکھو کہ کب بلاوا آ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ پتہ نہیں اچھا مرنے کے بعد دنیا کی کوئی چیز کام نہیں آئے گی آپ کا بنگلہ مرنے کے بعد کام آئے گا نہیں کہ زیورات کام آئیں گے کہ نہیں کہ آپ کا اچھا موبائل ہے 1.5 لاکھ روپئے کا کام آئے گا نہیں بہت اچھے کپڑے بنائے ہیں اپنے وہ کام آئیں گے نہیں آپ کا شوہر کام آئے گا نہیں
बाप काम आएगा? नहीं। तो क्या काम आएगा? हमने सुभान अल्लाह पढ़ा होगा वहां काम आएगा। ये जो मैं 100 मरतबा सूरह इखलास पढ़वाता हूं ये वहां काम आएगा। आज तो मेरी माए बहने बेटियां, मुझे अगर खुश करना है तुम्हारे उस्ताद को, एक आपको एक हदिया दूंगा, वो जिंदगी में कर लो। अल्लाह चाहेगा तो आपकी जिंदगी यानी मरने के बाद आपको कोई याद आए ना, मैं जरूर याद आऊंगा। पर वो क्या हदिया है, बहुत ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से। कुरान शरीफ के जितने हुरूफ हैं उन हुरूफ की तादाद के बराबर सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद का वजीफा करके अपने लिए रख लो। ये आपका तगड़ा बैंक बैलेंस है मरने के बाद का। अब कुरान शरीफ के कितने हुरूफ है? बाद लोग कहते हैं कि 3,40,000 है, बाद लोग कहते हैं कि 4,40,000 है। मैंने मेरी किताब मेरा जो तर्जुमा है रियाजुल कुरान उसमें कई चीजें लिख दी है। हम जो है सारे कौलों को छोड़ दो, सारे उलमा की बात इसमें अपने को नहीं लेगी, अपने को राउंड फिगर पकड़ लेना है। राउंड फिगर क्या? 5 लाख। 5 लाख से ज्यादा तो है ही नहीं, उसके नीचे ही है जो है वो। तो 5 लाख का ऐसा आंकड़ा है कि आदमी की तरह याद भी रहता है। 3,40,000 आदमी भूल जाता है, 4,40,000 भूल जाता है, 3,45,000 भूल जाता है, लेकिन 5 लाख, 5 लाख मरतबा सूरह इखलास पढ़कर अपनी जिंदगी में अपने लिए रख लो। तो मरने के बाद आपको इतना हैवी क्वांटिटी के अंदर उसका अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। क्या तजुब करोगी? वो हो अल्लाह का इतनी सारी नीचे में क्या करूंगी, इतनी सारी नीचे। ये मैंने आज तक 20-25 साल पहले बम्बई में नवाब मस्जिद में जब मेरा बयान होता था तो मैंने बयान किया था, तो कई लोगों ने अलहमदुल्ला 5 लाख नहीं 10 लाख मतलब पढ़ लिया, किसी ने 15 लाख भी कर लिया। कई मुझे फोन आया, एक औरत का, कल नहीं मुंबई से मैं निकल रहा था, उस अपने बोला ना आपने मांगरो लाए थे और आपने कहा था कि 5 लाख मरतबा पढ़ो, तो मैंने कर लिया, अब क्या करूँ? मैंने कहा बेटा और आगे पढ़ो, तुझे बड़ी से बड़ी जन्नत चाहिए कि नहीं चाहिए? हाँ हाँ मुझे चाहिए, बस टॉप वन बन, दुनिया में टॉप वन बनने की कोशिश करता है आदमी, टॉप वन बनू। मेरे पास लोग आते हैं मौलाना दुआ करो। क्या दुआ करूँ? कि अल्लाह मुझे टॉप वन बना। मैंने कहा हम सब टॉप वन हैं। कैसे? मैं तो हुजूर ने बताया। तो कैसे बताया? मैंने कहा जो पढ़े सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये जुमला अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सूरज जिस पर तुलू होता है उससे भी ज्यादा मुझे महबूब है। तो हुजूर को जो महबूब, वो हमको महबूब, वो अल्लाह को महबूब। तो मैंने वहां बम्बई में बयान किया था, तो एक डॉक्टर ने 1.5 साल या 2 साल के बाद उसे मुझे फोन आया, तो मौलाना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 5 लाख मरतबा पढ़ लिया और 5 लाख मरतबा पढ़कर सबसे पहले आपको हदिया कर दिया। चलो मैंने कहा अल्लाह का फिक्र है, अपने को तो ऐसे हदिया की जरूरत है, अपने पास नेकी का ज्यादा है नहीं, गुनाह ही गुनाह है, तो ऐसे हदिया आए तो अपने गुनाह थोड़े डिलेट होते जाएंगे। अच्छा, फिर मेरा अमेरिका का सफर हुआ 2019 में, वो डॉक्टर ने को पता चला, वो डॉक्टर ने टोरंटो में भी रहती है, शिकागो में भी, दोनों जगह उसके काम है, यानी 15 दिन यहाँ 15 दिन यहाँ 15 दिन यहाँ 15 दिन यहाँ। जब ये कैनेडा अमेरिका जो टोरंटो और शिकागो दोनों करीब करीब है, तो दोनों मुल्कों में ही अपना वक्त गुजारती है। उसने कहा मौलाना ये सूरह इखलास की बरकत तो अल्लाह ने मुझे इतनी दी कि अल्लाह ने मेरे सारे बेटे बेटियों को डॉक्टर बना दिया, सारे मेरे दामाद डॉक्टर बन गए। और अल्लाह का शुक्र है कि अभी अमरीका में टॉप 1 डॉक्टर नियो में हूं सूरह इखलास की बरकत। मैंने कहा अल्लाह की अगर पढ़ती रहेगी तो अल्लाह ताला तुझे आखिरत में भी टॉप 1 बनाएगा। तो सबसे पहला मेरा हदिया है आप लोगों के लिए
ये मैं मेरी तरफ से गिफ्ट देता हूँ। मेरा सबक तो आप लोग सुनते ही सुनते होंगे, माशाल्लाह सबक तो यहाँ पहुंच ही जाता है सब जगह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला पहुंचा रहा है। बस ये कि अपनी जिंदगी में 5 लाख मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डाल दो, यानी उसको कोटा पूरा करो। अच्छा, फिर से 5 लाख पूरा हो गया, फौरन शुरू कर दो इंशाल्लाह। जब तक 5 लाख पूरा नहीं होगा बहुत नहीं आएगी, इंशाल्लाह चलता रहेगा वो, चलता रहेगा तो चलता रहेगा। आज ही मुझे अभी जुमा की नमाज से पहले, जुमा की नमाज के बाद किसी जगह खाने पर थे हम, मुसलसल फोन आ रहे थे मांगरोल से, तो मांगरोल की औरतें तुमसे बहुत नाराज हैं। मैंने कहा क्या कोशिश किया मैंने भाई, ये कहा गिरावल आए मांगरोल नहीं आए। मैंने कहा पहले मांगरोल आया था गिरावल नहीं आया था, अब बरावल आए मांगरोल नहीं आया। बोले नहीं हमको टाइम दो, अभी से टाइम दो, आ रहे हैं टाइम लेने के लिए। मैंने कहा मत आना, मैंने खुद मना किया, मेरे पास मत आना अभी, मैं बैठ नहीं सकूंगा, बात नहीं कर सकूंगा। इसलिए कि क्या अभी यहाँ जाने के बाद फौरन असर पड़ के मुझे जाना है अलफला में, इंशाल्लाह अलफला में प्रोग्राम करके फौरन मुझे किसी जगह खाने जाना है, फिर भी सुबह सवेरे मेरा सफर है, आप मत आना। तो उन्होंने कहा कि नहीं कितने बजे आप निकलेंगे, मैंने कहा सुबह 8 बजे घर से निकलूंगा इंशाल्लाह। बोले 7:45 बजे आपके घर के बाहर उसे खड़े होंगे हम आप, और आपका तारीख दोगे तो हम जाएंगे यहाँ से, तारीख लेके ही जाएंगे। मैंने कहा जब तुम आ जाना देखेंगे, इतना मैंने वादा कर लिया उनसे कि आप आ जाना। तो वहां पर बोले तुम्हारे तस्कील के बाद कई औरतों ने अल्हम्दुलिल्लाह 5 लाख मरतबा सूरह इखलास पढ़ लिया। तो मेरी माओ बहन बेटियों गिरावत वालों, अगर आप खैर चाहती हो तो ये वजीफा करना है, लेकिन ये वजीफा के लिए ये नहीं है कि फर्ज नमाज छोड़ दो, कुरान की तिलावत छोड़ दो, घर में खाना पकाना छोड़ दो। स्वर कह रहा है खावा मतलब 5 लाख तो मरतबा ने वजीफो कर ही रही थी, ये नहीं। ये अपना जो फारिग वक्त है, जिस वक्त में आदमी फारिग होता है, बल्कि मैं तो आसान तरीका बताता हूँ। मैं सैन फ्रांसिस्को गया कैलिफोर्निया 2019 में, बयान करके निकला तो बहुत बड़ा मजमा था मर्दों का औरतों का। जब बाहर निकला तो वहां की औरतों ने मुझे घेर लिया, तब ने जावा नहीं दिए, बिगड़ती ही थी वो, ये सूरत भरूच की तरह रांधे। तो आपको जाने नहीं देगा, मैं बड़ा परेशान यार, मुझे तो जाना है किसी जगह आगे प्रोग्राम में, गाड़ियां तैयार है, लेकिन ये औरतें घेर ले जाएंगे, तो आपको जाने नहीं बच्चों, तो हमारे पीछे भी से चलो, हमारे पीछे भी से चलो। अब मैं परेशान, जो मेजबान था हमारे, ये शफीक हमारा मेजबान है यहाँ का, तो मैंने जिस शफीक था मैंने उसके बाद भाई तो मेरा मेजबान है, मैं क्या करूँ ये तो बता। ये तो मौलाना इन्होंने जो है कुछ दिखाना है घर में ले जाकर, आप जाओ इनके लिए लीजिए, मैं तो मैं अकेला कैसे जाऊँ, मेरे साथ आप लोग चलो, यानी दूसरे चाची बोले चले। तो खैर हम गए, एक घर में ले गई, दूसरे घर में ले गई, तीसरे घर में ले गई, और कहा आपको सिर्फ हम इसलिए लाई है यहाँ कि ये जितनी बैठकें हैं कुर्सियां, यहाँ बैठकर आपका सबक हम सुनती हैं रोजाना, और सूरह इखलास का वजीफा करती हैं, ये देखने के लिए, ये दिखाने के लिए लाए। मैंने कहा अल्लाह का शुक्र और पूरा करो, अब वो भी दावत दे रहे। इसलिए मैं आपसे इतना कहता हूँ कि 5 लाख मरतबा, 5 लाख का आंकड़ों से फिर गिरावल वालों को आंकड़े अच्छे आते हैं, वो भूलते नहीं है, जितना लंबा आंकड़ा कहो ये लोग भूलते नहीं है। लेकिन पैसे है ना माशाल्लाह, अल्लाह तुझे दुआ करता हूँ अल्लाह तो और बच्चे थे आफिज के साथ खुद से रखे थे। तो 5 लाख मरतबा सूरह इखलास का वजीफा करो, आप लोग भी करोगे इंशाल्लाह, अपने लिए महसूस कर लो, किसी को देना नहीं है, अल्लाह ये मेरे लिए मेरे मरने के बाद काम आएगा, तो आपको मरने के बाद ये किस काम आएगी, एक बात होगी। दूसरी बात ये होगी कि अपने को मरने के बाद अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए, क्या दलील है। इस वक्त में अल्लाह दिखाई नहीं देता, अल्लाह को हम देखना चाहे देख नहीं सकते। एक पॉइंट की बात बताता हूँ कि लेकिन हमें क्या पता कि अल्लाह यार हमसे राजी है कि नाराज है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई देख नहीं सकते, हुजूर करीब में बैठे हो तो पूछे हजरत आप बताइए ना अल्लाह हमसे राजी है कि नाराज है, वो तो है ही, अल्लाह भी दिखाई नहीं देता, उसके एक निशानी है। अगर कुरान पढ़ने की तौफीक मिल रही है
नमाज पढ़ने की तौफीक मिल रही है, सूरह इखलास पढ़ने की तौफीक मिल रही है, सुभान अल्लाह पढ़ने की तौफीक मिल रही है, दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक मिल रही है, मतलब कि अल्लाह हमसे राजी है, हमारी लाइन क्लियर है। दौड़ो गाड़ी से, दौड़ानी होती है आपको, दौड़ो चलते जाओ। और अगर तौफीक नहीं मिल रही, नमाज पढ़ने में मजा नहीं आता, कुरान शरीफ पढ़ने बैठती हूँ मौलवी साहब तो वसवसे आते हैं, तहज्जुद की तौफीक नहीं मिल रही, सूरह इखलास पढ़ने की तौफीक नहीं मिल रही, मतलब कि लाइन में गड़बड़ है, अल्लाह नाराज है, ये निशानी है। इसलिए ये निशानी आप देखो कि हमें अल्लाह तौफीक क्या देता। सारा मजमा माओं बहनों बेटियों का जितना आया है, मैंने 5 लाख मरतबा का वजीफा दे दिया। गुजस्ते वक्त में आया था 6 मरतबा, मैंने कहा था 24 घंटे बड़ा करो, अब जो डिग्री बढ़नी चाहिए ना भाई, 5 लाख मरतबा का कोटा पूरा करो इंशाल्लाह। जब आपके यहाँ से खबर आएगी कि 5 लाख मरतबा का वजीफा पूरा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, फिर बिरावल का सफर करूंगा और इंशाल्लाह अगला सबक दूंगा इंशाल्लाह, लेकिन ये पूरा करो। इसलिए हम तो ये चाहते हैं कि हमको तो अल्लाह से खुद मिले, अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हम सबको जन्नत में दाखिल करे। पर ये बात याद रखना, मरना यकीनी है, अल्लाह को मुंह दिखाना यकीनी है, हशर के मैदान में अल्लाह के सामने खड़ा होना यकीनी है। कोई बुरका वहां नहीं होगा, कोई पर्दा नहीं होगा, डायरेक्ट अल्लाह के सामने खड़े होंगे और अल्लाह ताला आंखों में आंखें डालकर पूछेगा, ए मेरी बंदी बता तूने जिंदगी कैसी गुजारी, गफलत में गुजारी या मेरा हुक्म पूरा करते करते गुजारी। नामा अमल उड़ाए जाएंगे। इस वक्त में हम सुभान अल्लाह पढ़ते हैं तो फरिश्ता लिख लेता है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं फरिश्ता लिख लेता है, झूठ बोलते हैं फरिश्ता लिख लेता है, बदगुमानी करते हैं फरिश्ता लिख लेता है, गीबत करते हैं फरिश्ता लिख लेता है, धोखा देते हैं फरिश्ता लिख लेता है, सारा सिक्का वहां खुल जाएगा। हम जो सोचते हैं ना, सोचते विचार जो सोचते हैं, वो सोच भी अल्लाह के यहाँ रिकॉर्ड हो रही है, अल्लाह रिकॉर्ड करता है, जो विचार आता है दिल में ख्याल वो भी रिकॉर्ड हो रहा है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फयकूल हाउम उक़रऊ किताबिया इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية। ये दीनदार औरतों का तस्करा है, दीनदार मर्दों का तस्करा है, कुरान में है, अल्लाह कुरान में ऐलान कर रहे हैं, हशर के मैदान में नामा आमाल उड़ाए जाएंगे, जिसके सीधे हाथ में नामायामा लागे, दाहिने हाथ में नामायामा लागे, वो कहेगा हा उमकरउ किताबिया फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फयकूल हा उमकरउ किताबिया। जो भी आयशा मैमूना जो भी आज हमारी माए बहने जो भी बैठी हसर को मैदान में, जब सीधे हाथ में नामा माल आएगा चीखेगी, मर्द चीखेंगे, अब्दुल्ला अब्दुल रहमान चीखेंगे हसर के मैदान में, जोर जोर से कहेंगे और क्या कहेंगे, हा उमकरउ किताबिया, अरे हा देखो देखो मेरा नामा अमल पढ़ो, देखो मैं कामयाब हो गई, देखो मैं कामयाब हो गया, देखो मेरा नामा अमल पढ़ो, ये हसर के मैदान में होगा। जो दीनदार है उसके दाहिने हाथ में दिया जाएगा, अरे एक जुमला कहेगा हा उमकरउ किताबिया इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया, मुझे यकीन था, ये कह रही है, ये कह रहा है, मुझे यकीन था हिसाब किताब देना है, मुझे यकीन था अल्लाह को मुंह दिखाना है, इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया फहुआ की ईशती राबिया
तो खुशी वाली जिंदगी में होगा। फी जन्नत नालिया, ऊंची ऊंची जन्नतों में होगा। कुतुबुहा दानिया, वो जन्नत ऊंची ऊंची और फल नीचे नीचे, फल लटके हुए होंगे। कुतुबुहा दानिया का मतलब ये फल लटक रहे होंगे। फल तोड़ने के लिए पत्थर मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जहाँ मियां ये बैठे होंगे वहीं पर फल आके झुक जाएंगे। लोग खा लो, फल कहेंगे मुझे खा लो। कैसा राम, तो आपको तोड़ने के लिए जाना पड़ता है बाग में, वहां जाने की जरूरत नहीं है, तो खुद आ जाएगा तुम्हारे पास और कहेगा खा लो। ये कहते हैं फी जन्नत नालिया कुतुबुहा दानिया, ऊंची ऊंची जन्नतों में फल नीचे नीचे लटक रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ऐलान करेंगे, खुश हो जाए अल्लाह, अल्लाह खुश हो गया मर्दों से औरतों से जिंदा लोगों से। अल्लाह ताला खुद ऐलान करेंगे, कुलु वशरबु हनीअम बिमा असलफतुम फिल अय्यामिल खालिया, खाओ पियो सभा मदा रहो, दुनिया की जिंदगी में तुमने कुर्बानी दी थी, अब तुम्हें कोई थकना नहीं है। दुनिया में नमाज है, जन्नत में नमाज नहीं है। दुनिया के अंदर खाना पकाना है, जन्नत में खाना पकाने की जरूरत नहीं। दुनिया में टॉयलेट है, जन्नत में टॉयलेट नहीं है। जन्नत में बेतुल खला नहीं, कहीं लिखा हुआ नहीं होगा ये मर्दाना जनाना, ये मर्दों का टॉयलेट है ये औरतों का है, वहां लिखा हुआ नहीं होगा। आपके दिल में आया था कि मौलवी साहब हम जन्नत में खाएंगे तो बहुत सारा खाना खा जाएगा, तो हदीस शरीफ में आता है खुशबूदार डकार निकलेगी खाना हजम, खुशबूदार पसीना निकलेगा खाना हजम। सेवन पीने की वहां जरूरत नहीं, वहां को गोली लेने की जरूरत नहीं। जन्नत में मर्दों की दाढ़ी भी नहीं है, जन्नत में औरतों के लिए बुरका भी नहीं है, जन्नत में आईना भी नहीं है, जन्नत में लकड़ी भी नहीं है। जन्नत में जो दरख्त होंगे वो लकड़ी के नहीं होंगे, वो सोने के तने होंगे, सोने के गोल्ड, प्योर गोल्ड। दुनिया में तो आपको धोखा दे देता है, मिलावट कर लेता है, वह मिलावटी वाला सोना नहीं होगा, ये अल्लाह ताला देगा वहां। और मैं आपको खुशखबरी सुनाऊं, मेरी दुआ है कि अगर हम दिन पर चले जिस कर्म से अल्लाह ने हमें घर में जमा किया है, उसी कर्म से हम सबको अल्लाह जन्नत फिरदौस में उसके नदी के पड़ोस में जमा कर देगा, और हमारे कयामत तक की आने वाली नस्लों के साथ अल्लाह जमा करेगा। लेकिन कब, दीनदारी वाली जिंदगी गुजारो, नमाज पढ़ो, दुरूद शरीफ पढ़ो, इस्तग़फ़ार पढ़ो, सुभान अल्लाह पढ़ो, कुरान शरीफ की तिलावत करो। ये मेरा बताया हुआ ये जो है टॉप वन वजीफा है सूरह इख़लास वाला, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद का कोटा, इसका जो है 5 लाख मरतबा पढ़ो। अल्लाह का शुक्र है हमने जब से तैनात करने शुरू किए तो पायलटों ने भी पढ़ना शुरू कर दिया, एयर हॉस्टेसों ने पढ़ना शुरू कर दिया। रोशनी हमारा सफर हुआ साउथ अफ्रीका का, तो साउथ अफ्रीका में एक शहर है उसका नाम है रोशनी। जब भी मैं वहां जाता हूं तो रोशनी में मेरा प्रोग्राम जरूर होता है। जब बैंक के लिए बैठता हूं तो मैं कहता हूं तुम्हारे साउथ अफ्रीका में रोशनी है और हमारे यहाँ बम्बई में अंधेरी है। बम्बई एक इलाका है उसका नाम अंधेरी है। क्या तुम्हारे साउथ अफ्रीका में रोशनी और हमारे यहाँ बम्बई में अंधेरी, तो बहुत हंसते हैं वो लोग। औरतें भी काफी जमा होती है वहां, तो एक पायलट साहब ले वहां। ये दिन बताता हूँ कि आज का सबक सुनकर, दिन की बातें सुनकर, जमातों में निकलकर लोगों की जिंदगी कैसे बदली। पायलट साहब खाने पर साथ थे, मैंने कहा पायलट साहब हवाई जहाज लेकर कहाँ जाते हो? पायलट साहब ने कहा कि जोहान्सबर्ग से जाता हूँ फ्रैंकफर्ट जर्मन। अच्छा माशाल्लाह लंबी फ्लाइट है, क्या करते हो? तो मौलवी साहब जब से आपसे जुड़ा नहीं था, सबक नहीं सुनता था, पता नहीं था कि क्या है दीन क्या है, लेकिन किले में जाने के लिए हमें ट्रॉफी मिलती नहीं है, पायलट लोग हमारी मशगूली लाइफ। लेकिन जो है जब से सबक सुने और फिर जब से तालीम में बैठे, तो जमा के आई तो उनकी बातें सुनी,
इधर से कुछ मिला, इधर से कुछ मिला, इधर से कुछ मिला, लेकिन जमाते तो कभी कभी आती है, लेकिन तुम्हारा सबक वाला तुम्हारा सबक तो रोजाना अल्लाह पहुंचा देता है, हमारे फ्लैट में भी पहुंच जाता है, सब जगह पहुंच जाता है, टाइम पर जब भी जरूर होता है चलते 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 अल्लाह पहुंचा देता है। तो मैंने साहब पहले जब दीन नहीं था तो शराब में पीता था, आइया से करता था, मंजिल पर पहुंच जाते थे, लेकिन जब सबक सुनकर फिक्र हुआ, आपके सुरे अखलाक का वजीफा भी सुना और कुरान शरीफ पढ़ने के बारे में आपका एक जुमला मुझे बहुत दिल से लगा, मैंने क्या लगा, मैंने कहा आपने कहा था कि जिस आदमी को कुरान पढ़ने की तौफीक न मिले समझ लो तो अल्लाह ने उसको धक्का दे दिया, और अगर कुरान पढ़ रहा है समझ लो कि अल्लाह को उससे मोहब्बत है, तब से मैंने कुरान से दोस्ती कर ली। टेक ऑफ के बाद जब टेक ऑफ हो जाता है, फ्लाइट जो है अपने यानी मंजिल पर रवा दवा शुरू हो जाती है, पट्टे हम खुलवा लेते हैं, मेरी जेब में छोटी साइज का कुरान शरीफ होता है। मौलवी साहब जर्मन पहुंचते पहुंचते मैं पढ़ता रहता हूं, पढ़ता रहता हूं, जर्मन पहुंचते पहुंचते मेरे 15 पारे हो जाते हैं। एक दिन दो दिन वहां आराम करता हूं, वापस दूसरी फ्लाइट लेकर मैं जोहान्सबर्ग जाता हूं, तो टेक ऑफ के बाद कुरान खोल के बैठ जाता हूँ, छोटी साइज के कुरान मेरी जेब में होता है, जोहान्सबर्ग पहुंचते पहुंचते मेरे 15 पारे हो जाते हैं, एक ट्रिप में वल्ला कुरान हो जाता है, और उसमें इखलास का वजीफा हुआ तो मौलाना पूछे ही मत, फ्लाइट में चढ़ने से पहले 100-200 मरतबात में पढ़ ही लेता हूँ और कहता हूँ अल्लाह इस सूरह इखलास की बरकत से तो हमारी हिफाजत करना, पूरे फ्लाइट की हिफाजत करवाना मौलाना, ऐसे जो हमारे चलती है लेकिन अल्लाह हमारे फ्लाइट की हिफाजत करता है, ये इतना बड़ा हदिया देकर आपको जा रहा हूँ। तो याद रखना, दीनदारी वाली जिंदगी होगी तो दुनिया में भी जन्नत, मरने के बाद भी जन्नत। हाँ, जन्नत हासन के मैदान में अल्लाह तहन हाथ में नाम अमल देगा, ये पकड़, और ये कहने वाली खुद कहेगी, कहने वाला कहेगा अरे लोगों पूरा हासन का मैदान सुनेगा, अरे कोई कामयाब हो गई, कामयाब हो गई, कामयाब हो गई, कौन कौन, जैसे ऐसे सुबह कामयाब होते हैं बच्चे खुश होते हैं तो वहां ये लोग खुश होंगे। और अगर खुदा ना खास्ता दीनदारी वाली जिंदगी नहीं गुजारी, नमाजें नहीं पढ़ी, पर्दा नहीं किया, शोहर की इताअत नहीं की, कुरान शरीफ की तिलावत नहीं की, दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा, अल्लाह ताला के अहकाम पूरे नहीं किए, माल आया कमाया जैसे भी आया जैसे भी आया किसी तरीके से भी माल आने दो, हलाल का हो कि हराम का हो, खैर नहीं किया, तो मेरी माओ बहनों बेटियों बहुत बड़ा खतरनाक सिग्नल है। और वो क्या, अल्लाह खुद फरमाते हैं वअम्मा मन ऊतिया किताबहु बिशिमाली फयकूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया वलम अदरी मा हिसाबिया या लैतहा कानतिल काबिया मा अग्ना अन्नी मालिया هلك عني سلطانيا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह ने भरे मजमे में ये आयत पढ़ते थे तो मजमा इसका मर्द रोता था और अब्बा भी रोते थे, तो कयामत छुट्टी नहीं है, कोई ये मत समझ जाएगा ना ना मैं तो मरकर मिट्टी बन जाऊंगी, ना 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 खड़ा होना है, जवाब देना है, अल्लाह के सामने खड़ा होना है, ऐ लोगो अपने अल्लाह से डरो, अल्लाह कह रहे ऐ बिरावल वालो अल्लाह से डरो, ऐ हिंदुस्तान वालो अल्लाह से डरो, ऐ दुनिया के लोगो अल्लाह से डरो, अल्लाह ताला खुद ऐलान कर रहा है। अब अल्लाह क्या कहता है कि अगर दीनदारी वाली जिंदगी इख्तियार नहीं की तो हशर के मैदान में वो नामा अमल जो है उसके बाएं हाथ में दिया जाएगा, दाहो हाथ से आपने गुजराती मान बाएं हाथ में, उल्टे हाथ में,
जब उसको उल्टे हाथ में नामे अमल दिया जाए, एक मतलब मैं बहन कर रहा था, एक आदमी ने क्या कहा, अरे मौलवी साहब जे रुका का नामे अमल अल्लाह का उड़ाव थे ने, तो हूँ तो ये थे ना मारे सीधा हाथ में जम पकड़े ली। तो मैंने उसको जवाब दिया, बेटा बेटा एक बात ध्यान में रखना कि अगर आप दीनदार हो तो आपका सीधा हाथ काम करेगा और बाएं हाथ का अल्लाह लकवा लगा देगा, वो हिलेगा नहीं। और अगर आप दीनदार नहीं हो तो सीधे हाथ का अल्लाह लकवा लगा देगा, बाएं हाथ ही काम करेगा, सीधा हाथ उठेगा ही नहीं। तो उससे कच्चा बोल यू सकते, मैंने कहा यू सकते ये नहीं है, दीनदार हो तो सीधा हाथ ही काम करेगा, बाएं हाथ नहीं करेगा इसको, अगर गुनेगार हो तो सीधा हाथ जो है वो इसको बाएं हाथ काम करेगा, बाएं हाथ से पकड़ना पड़ेगा आपको। बेचारा रोने लगा, मैं तो फंस जाऊंगा। मैंने कहा फंसने की बात नहीं है, अभी अभी वक्त बाकी है, मरने से पहले वक्त बाकी है, कि मेरा ऐलान सुनो, मरने से पहले वक्त बाकी है, इसलिए अपने रुख को सही रुख पर डाल दो, नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो। कोई आपको ये नहीं करती कि पहाड़ उठाकर यहाँ से पहाड़ उठाकर यहाँ लाओ, यहाँ का पहाड़ उठाकर वहां ले जाओ, ये नहीं कहते। अब अल्लाह क्या कहते हैं, वअम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही फयकूल या लैतनी लम ऊत किताबिया। जिसके दाहिने हाथ में नामा अमल मिला, बाएं हाथ में नामा अमल मिला, तो वो जोर से चीख कर कहेगी, चीख कर कहेगा, अरे हाय सत्यानाश जाय मेरा, मुझे ये नामा अमल न मिलता तो अच्छा था, न मिलता तो अच्छा था, वलम अदरी मा हिसाबिया, मुझे पता नहीं था कि हिसाब देना पड़ेगा। आगे जुमला कहेगा, या लैतहा कानतिल काबिया, अरे मौत की सख्ती ने मुझे परेशान कर दिया, बड़ी मुश्किल से मेरी मौत आई है, अरे मेरी मौत पर ही मेरा खात्मा हो जाता तो अच्छा था। या लैतहा कानतिल काबिया मा अग़नानी मालिया, अरे मेरा माल मुझे कुछ काम नहीं आया, मेरे बैंक में करोड़ों रुपया थे, करोड़ों की एलसीए थी, करोड़ों के पैसे आते थे, रुपये आते थे, कुछ काम नहीं आया। दुनिया में आदमी को तकब्बुर होता है घर पर और जोर पर, माल और ताकत, कैपिटल और पावर, कैपिटल और पावर, घर और जोर, इस पर आदमी को एक एक घमंड होता है। हशर के मैदान में वो इनकार करेगा, अग़नानी मालिया, मेरा माल मेरा कुछ काम न आया, फिर जोर से कहेगी हलकानी सुल्तानिया, अरे मेरी बादशाह भी खत्म हो गई, मेरी कुदरत मेरा इख्तदार भी खत्म हो गया, मेरा वैभव भी खत्म हो गया, मेरी दादागिरी भी खत्म हो गई, मेरा जोर भी खत्म हो गया। अभी ये बात कर रही होगी कि अल्लाह ताला ऑर्डर करेंगे फरिश्तों को, इसको पकड़ो, इसे टॉक पहनाओ। हदीस शरीफ में आता है 70 टॉक पहनाए जाएंगे और 70 जंजीरें पहनाई जाएंगी, और आज की जंजीरें होंगी मुंह के रास्ते से दाखिल की जाएगी, पखाना के रास्ते से निकाली जाएगी, आज की जंजीर। यह है मतलब इसका, खोलो पगुल्लो सुमल जही मसल्लो सुमती सुलसिलतिन जर्रा सबउ नजरान फसलो को, जहन्नम में दाखिल करो, ये सब पकड़ो और सब पहनाओ, जंजीरों में जकड़ो और जहन्नम में ले जाकर फेंक दो जहन्नम में। कौन कहेगा? अल्लाह कहेगा। दुनिया में तो आदमी जाता है सिफारिश करता है, वहां सिफारिश कबूल नहीं होगी। ये है मतलब इसका, खुलो कबुल्लो तुम जही मसल्लो तुम की सिलसिलतिन जर्रा सबउ नजरान फसलो को। फिर अल्लाह खुद कहेंगे, इन्नहु काना ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम, ये अल्लाह अज़ीम पर ईमान नहीं रखता था, सूरज को देखता था और अल्लाह को नहीं पहचानता था, चांद को देखता था अल्लाह को नहीं पहचानता था, आसमान को देखता था अल्लाह को नहीं पहचानता था, कितना गाफिल थी, कितनी गाफिल थी औरत, ये मतलब है इसका।
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم. آج کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آئے گا, نہ شوہر آئے گا, نہ بیوی آئے گی, نہ بیٹا آئے گا, نہ پارٹنر آئے گا, کوئی نہیں. یہ مطلب ہے فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام الا من غسلين. کھانا مانگے فرشتوں تو جہنم میں جب چیز نکل رہا ہے گنہگاروں کا پیس چیز وہ پیس پلا. غسلین کا مطلب یہ لا یاکلہ الا الخاطئون, گنہگار لوگ اس کو کھائیں گے. یہ دو باتیں میں نے بیان کر دی, دینداری والی زندگی, بے دینی والی زندگی اور پانچ لاکھ کو ہڈیاں. یہ پورے بیان کے خلاصہ تین باتیں ہیں. یہ دینداری والی زندگی اختیار کرو نمبر ایک, بے دین والی زندگی سے بچو نمبر دو, اور پانچ لاکھ والا میرا ہدیہ قبول کرو, اس پر دھیان دو, اس کو پڑھنا شروع کرو. کرو گے انشاءاللہ بھائی. اس لیے آج سے سارا مجلس یہ نیت کرے کہ دین والی زندگی اختیار کریں گے تو انشاءاللہ. اب میں آپ کو یہ تو پانچ لاکھ مرتبہ سورہ اخلاص پڑھو گے, کسی کو سال لگے گا, کسی کو دو سال لگے گا, کسی کو تین سال لگے گا, یہ تو سب جو ہے پیٹ کا بچہ ہے, سب بھی بنے گا سمجھے. لیکن میں آپ کو کیش بزنس بھی تو کروا دوں, ہر آدمی کو کیش بزنس کی بھی روکڑا دھندا ہوئے وہ زیادہ اچھا ہے. تو میں دعا پڑھاتا ہوں وہ پڑھ لو. اس وقت میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں دنیا میں ہیں ان سب کے برابر اللہ ہمیں نیکیاں دے گا. پڑھو میرے ساتھ, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. 24 گھنٹے میں دو مرتبہ, تین مرتبہ, چار مرتبہ اس کو پڑھ لو تو ہمارے اکاؤنٹ میں نیکیاں آئیں گی. اور کتنی نیکیاں آئیں گی؟ دنیا میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہوں گے ان سب کے برابر نیکیاں آئیں گی. ابھی ہم نے پڑھا اور سب بچے اور پیدا ہو گئے مسلمان, وہ بھی اکاؤنٹ میں آ جائیں گے. پھر 2 منٹ کے بعد 1000 بچے پیدا ہو گئے سارے دنیا میں مسلمانوں کا, امریکہ میں پیدا ہوا, یہاں پیدا ہوا مسلمان, تو وہ بھی آ جائے گا. اللہ تعالیٰ نیکیاں دے گا اور نیکی کی قدر مرنے کے بعد ہوگی. اور ایک بات اور عرض کرتا ہوں, جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہے روزانہ میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں. اگر آپ میرے لیے دعا کرو گی تو میری دعا میں پارٹنر رہو گی, اپنی پارٹنرشپ رکھی. کیسے پارٹنرشپ؟ کہ آپ سے میں دعا کرو تو حرم شریف میں عمرہ کرتے کرتے, طواف کرتے کرتے, اجتماعات میں جہاں بینک کے لیے جاتا ہوں وہاں سب جگہ دعا کرتا ہوں. دو لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں, ایک تو اللہ جو میری تشکیل پر سورہ اخلاص کا وظیفہ کرے, اے اللہ اس کی ساری دعائیں قبول کر, ساری حاجتیں اس کی پوری کر, اس کو ضرور خوشیاں نصیب کر, یہ میری دعا ہوتی ہے. دوسرا جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے, اے اللہ اس کو جو مانگے وہ دے دے. ایک تو گھریلو دعا کرو گے نہیں کرو گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گھروں میں تعلیم کرو, بیوی کو لے کر بیٹھو, شوہر کو لے کر بیٹھو. ہمارے یہاں دعوت تبلیغ کا بھی کام چلتا ہے تو اس میں کبھی بھی مشورہ ساتھ نکل گئے, مشورہ سے جیسے ساتھی مشورہ کریں, مطلب ہمارے ساتھی مشورہ کریں گے. ہم تو کہتے ہیں تو نہیں سب تو یہاں, اور جہاں جہاں دینی باتیں ہوتی ہیں وہاں جاؤ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے بیان کا تین خلاصہ, نمبر ایک دین پر چلو, نمبر دو بے دینی سے بچو, نمبر تین سورہ اخلاص کا 5 لاکھ مرتبہ وظیفہ کرنا ہے. کرو گے انشاءاللہ. اب دعا